हे गाइस, गुड इवनिंग। आज हम फाइनली अपनी कॉन्टिनेंटल जीटी का एग्जॉस्ट चेंज करेंगे, तो चलिए आओ जी आओ एलिस जी। तो गाइस, मैंने अपने एक फ्रेंड को बुलाया है हेल्प करने के लिए और बाइक हमने यहाँ पे फुल स्टैंड पे लगा दिया। तो ट्राई करते हैं, चेंज करते हैं एग्जॉस्ट। गाइस, ये है हमारा एग्जॉस्ट। तो ये है हमारा एग्जॉस्ट, तो चलिए लगाते हैं। तो पहले हम स्टॉप एग्जॉस्ट का आवाज़ सुनते हैं। स्टार्ट करो। धीरे रेस्ट करना, बस धीरे धीरे। तो अभी हम ये नट निकाल रहे हैं, बहुत मुश्किल है। मैंने सोचा था कि एग्जॉस्ट चेंज करना थोड़ा आसान होगा, लेकिन थोड़ा मुश्किल लग रहा है। तो ट्राई करते हैं पहले। तो अभी हमने एग्जॉस्ट निकाल लिया, तो आप विदाउट एग्जॉस्ट साउंड सुने। गाइस, behind the scenes, No pain. no gain. No pain. Yeah. तो अभी काम पूरा चालू है और बारिश भी हो रहा है। और राइट साइड का एग्जॉस्ट हमने लगा दिया। अभी लेफ्ट साइड का स्पून बो लगा रहा है। तो अभी हमने दोनों एग्जॉस्ट लगा लिया। अभी हम विद डीबी किलर साउंड सुनते हैं। स्टार्ट करो समस्तान। तो ऐसा ही साउंड। तो अभी डीबी किलर निकालते हैं। तो फाइनली डीबी किलर निकल गया है। अब दूसरा निकालते हैं, फिर साउंड देखते हैं कैसा आता है विदाउट डीबी किलर। गाइस, रेफ रेफ रिएक्शन देखिए फाइनली गाइस। बारिश बहुत हो रहा है, मैं पूरा गीला हो गया हूँ। बहुत ज्यादा बारिश हो रहा है गाइस। गाइस, फाइनली एग्जॉस्ट लग गया और हमें अराउंड 1.5 आवर्स लगा लगाने के लिए। और ये है मेरी सिस्टर। से हाय कुंसल। है जरा अपन लोग। हाय, अच्छा व्लॉग చూస్తున్నా। See you guys in the next vlog. Bye.